पांडवो को तुम रखो, मैं कोरवो की भीड से तिलक शिकस्त के बीच में जो टूटे ना वो रीड में सूरज का अंश हो के फिर भी हूँ अचूत में आर्या वर्थ को जीत ले ऐसाउं सूत पूत में पुंति पुत्र हूँ हूँ मगर न हूँ सी को प्रिय में इंद्र मांगे भीक जिससे ऐसा उंख्षत्रिय में आओ मैं बताओं महाभारत के सारे पत्र ये भोले की सारी लीला थी किशन के हाथ सुत्र थे बल्चाली बताया जीने वो सारे राज पुत्र थे काबिल दीखाया बस लोगों को उची गोत्र की आनी तेसा भाहू शोन त्याने फक्त वेदपाट के ले मनते शागाया सुन उत्र जाता कि सोन्य को पिगला के डाला शोन ते कंठ में नीची जाती होके कि या वेद का पठन तुने यही था गुणा तेरा तु सारती का अन्ष था तो क्यूं छिपे मेरे पिछे मैं भी उसी का अन्ष था उची नीच की यजडवो अहंकारी द्रोन था वीरो की उसकी सूची में अर्जुन के सिवा कोन था माना था माधव को वीर्तो क्यूं डराएक लव्य से मांग के अंगूठा कि जताया पार्थ भव्य है रत पेसा जाया जिसने कृष्ण हनुमान को योद्धाव के युद्ध में लड़ाया भगवान को नंदलाल तेरी डाल पीछे अंजने यते नियती का ठोर थी जो दोनों वंदनियत उचे उचे लोगों में मैं ठेरा छोटी जात का खुद से ही अंजान में न घर का न घाट का सोने साता तन मेरा अभेद्य मेरा अंग था करन का कुंडल चम का लाल नीले रंग का इतिहास साक्ष है यो दमैनी पून था बस एक मजबूरी थी में वचनों का शोकीन था गर ना दिया होता वचनों मैंने कुंती माता को तो पांडवों के खुन से मैं धोता अपने हाथ को सामदाम दंड भेद सुत्र मेरे नाम का गंगा मां का लाडला में खामखा बदनाम था कवरवों से होके भी कोई करन को ना भूलेगा जाना जिसने मेरा दुखो करन करन बोलेगा भासकर पिता मेरे हर किरन मेरा सुवरन है वण में अशोक मैं तू तो खाली परन है कुरुक शेत्र की उस मिट्टी में मेरा भी लहु जीरन है देख चान के उस मिट्टी को कणकण में करन